बिल्ली बुढ़िया का सारा दूध चट कर जाती है, तो बुढ़िया गुस्से में झाड़ू से मारकर भगा देती है। बिल्ली उदास होकर शहर की ओर निकल पड़ती है। वहां उसे आइसक्रीम की दुकान मिलती है। भूखी बिल्ली ढेर सारी आइसक्रीम खा लेती है। अचानक उसे जोरों की सर्दी लग जाती है और वह छींके मारती पूरे बाजार में घूमने लगती है। फिर बुढ़िया बिल्ली को पकड़ लाती है, उसे गरम हल्दी वाला दूध पिलाती है। बिल्ली ठीक हो जाती है, मगर फिर भी रोने लगती है। किसी ने चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।